सो हाय गाइस, वेरी वेलकम टू शिवांग पाठक ब्लॉग्स। आज हम बात करने वाले हैं भारत से विदेश जाने वाली 4 ट्रेनों के बारे में। तो उनमें से पहली ट्रेन है समझौता एक्सप्रेस। यह 1976 में शुरू हुई थी और यह भारत में नई दिल्ली और अटारी और पाकिस्तान में लाहौर के बीच सप्ताह में 2 बार चलती है। और दूसरी ट्रेन है बंधन एक्सप्रेस। इसकी शुरुआत 2017 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा की गई थी। यह ट्रेन भारत में कोलकाता और बांग्लादेश में खुलना के बीच हर हफ्ते चलती है। तीसरी ट्रेन है मैत्री एक्सप्रेस। इसकी शुरुआत 2008 में हुई थी और यह भारत में कोलकाता और बांग्लादेश के बीच सप्ताह में 6 दिन चलती है। और चौथी ट्रेन है थार लिंक एक्सप्रेस, जो कि जोधपुर में भगत की कोठी स्टेशन और पाकिस्तान में मुनाबाव जंक्शन के बीच चलती है।